ये शायरी आपके लिए है। और तुम्हें पता है, कभी कभी ज़िंदगी को स्टेबल करने के लिए बहुत से रिश्तों से एग्ज़ैक्ट लेना पड़ता है। और तुम्हें पता है, नाराज़ तो कर देते हो पर मनाना भूल जाते हो तुम। बहुत हसीन है वो, लेकिन जज्बात की कदर नहीं करता हो। और इंसान को इंसान का आदी होना सबसे बुरा नशा और महंगा नशा साबित होता है। बड़ी मुश्किलों से पसंद आता है कोई, और फिर वो हमारा नहीं होता।